5 वर्ष की उम्र में अपनी मैया को छोड़ के महाराज जंगल में चले। आज भक्तों ध्रुव चल के जा रहे हैं। देवर्षि नारद ने कहा, ए लड़के कौन है? और भरी जंगल में तो क्यों जा रहा है? ध्रुव कहने लगे, हम अपने परम पिता परमात्मा के दर्शन करने जा रहे हैं। जवाब दिया, लाला पागल हो गया है, जंगल में तुम्हें कोई शेर चीता खा लेगा, आप यहाँ से लौट जाइए। ध्रुव कहने लगे, बाबा जी जो तुम्हें कब शेर चीता ने नहीं खाओ तो हमें कोई कैसे खा लेगा? कहा कि बेटा तूने कोई गुरु बनाए? ध्रुव कहने लगे, महाराज ये गुरु क्या होते हैं? कहने लगे, पुत्र गुरु वो होता है जो ज्ञान देता है। गुरु माने अंधकार और रू माने प्रकाश। जो अंधकार से निकाल करके प्रकाश के मार्ग पर ले जाए उसे गुरु कहते हैं। भक्तों